कब बिया के दोष पे आए हैं हम बिया, कब बिया के दोष पे आए हैं हम बिया। जुजुर रुजा किसी को ये हमको कहीं भी मोरे सीधा नहीं मिली। खैबर के दर तो फूल की सूरत तोड़ ले। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतान रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद वाले मुहम्मद वाजिल फरजहुम। नाज़रीन सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। मैं आपका मेज़बान सैयद रिज़वान नख़वी आज प्रोग्राम लेकर हाज़िर हुआ हूँ, प्रोग्राम पैगाम करबला। इस हवाले से मुसलसल हुसैनी चैनल पर यह प्रोग्राम नशर किए जा रहे हैं। आज अल्हम्दुलिल्लाह इस प्रोग्राम में हमारा साथ देने के लिए हमारे साथ मेहमान आलिमुद्दीन मौजूद हैं, हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन आली जनाब मौलाना जाफ़र अब्बास साहब क़िबला इस वक्त हमारे दरमियान मौजूद हैं, जो यहाँ से मुहर्रम के हवाले से, दो मुहर्रम के हवाले से गुफ्तगू फरमाएंगे। सबसे पहले हम जनाब की खिदमत में चलना चाहेंगे। जनाब सलामुन अलैकुम। अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जैसे कि जनाब, सबसे पहले तो हम आपका शुक्रिया अदा करेंगे, अपनी मसरूफियत के बावजूद आप तशरीफ़ लाए। इस प्रोग्राम के आगाज़ के तौर पर सबसे पहले हम कि वो एक नौहा हमारे मोमिनीन के लिए पेश फरमाएँ। शहीद हो गया प्यासा हुसैन, हाय हुसैन। शहीद हो गया प्यासा हुसैन, हाय हुसैन। किसी को रहम ना आया, किसी को रहम ना आया। हुसैन आए हुसैन, शहीद हो गया प्यासा। अली ओ फातिमा ज़हरा की गोद का की गोद का पाला, नबी की आँख का तारा। हुसैन आए हुसैन, शहीद हो गया प्यासा। सफर में कत हुए छो ते छोटे बच्चे भी, सफर में कत हुए छो ते छोटे बच्चे भी। तबाह हो गया कुंबा हुसैन आए हुसैन, शहीद हो गया प्यासा। कहा ये ज़ैनब मुज़्तर ने जब मरूं लोगों, कहा ये ज़ैनब मुज़्तर ने जब मरूं लोगों, मेरे मजार पे लिखना हुसैन आए हुसैन, शहीद हो गया प्यासा। रसूल कहते थे मैं जी गले
کے بوسے لوں رسول کہتے تھے میں جی گلے کے بوسے گلا وہ کٹ گیا سوکھا حسین آئے حسین شہید ہو گیا پیاسا جنا میں فاطمہ زہرا یہ بین کر جنا میں فاطمہ زہرا یہ بین کرتی تھی کہ مر گیا میرا بچہ حسین آئے حسین شہید ہو گیا پیاسا. مولانا صاحب آپ کا استقبال ہے ہمارے اس پروگرام میں, اور جو آج دو محرم کے حوالے سے یہ پروگرام حسینی چینل پر نشر کیا جا رہا ہے تو اس وقت لوگ آپ کو سن رہے ہیں, تو واقع کربلا کے اسباب کیا ہیں اگر ہم بات کریں اس طرح سے, جو نوجوان ہیں وہ سمجھنا چاہتے ہیں کہ آخر وہ کون سے اسباب تھے جس سے واقع کربلا واقع ہوا, تو اگر ہم اس کو یوں کہیں کہ واقع کربلا کے کیا اسباب تھے تو آپ ہمارے جو ویورس جو ناظرین مومنین ہیں ان کو بتائیں. حضرات السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پہلے تو میں حسینی چینل کے ذریعے جملہ محبان امام حسین علیہ السلام کی خدمت میں ایام عزائے حسینیہ کا پرسہ پیش کرتا ہوں, اور اللہ سے دعا گو ہوں کہ پروردگار عالم ہم سب کو توفیق دے کہ ہم زیادہ زیادہ امام حسین علیہ السلام کی عزاداری میں مصروف رہیں اور مشغول رہیں. جیسا کہ آپ نے سوال کیا کہ کربلا کا جو عظیم واقعہ ہوا جو ساری دنیا میں محیط ہے اس کے اسباب کیا ہیں. دیکھیے کربلا کا جو واقعہ ہوا ہے اس کے اسباب بہت سے ہیں, بہت سی وجوہات ہیں کہ جس کی وجہ سے امام حسین علیہ السلام وارد کربلا ہوئے, اس کے بعد اپنی عظیم قربانی دے کر امام عالی مقام نے پوری انسانیت کو بچا لیا. لیکن خصوصی طور پر جو سبب ہے امام حسین علیہ السلام کا مدینہ سے کربلا کی طرف آنا وہ یہ ہے کہ حضور ختمی مرتبہ جو امام حسین علیہ السلام کے نانا تھے, جو شریعت وہ لے کے آئے تھے, جو کتاب قرآن حکیم ان کے اوپر نازل ہوئی تھی اور جس دین کی انہیں نے ترویج کی تھی بعد وفات پیغمبر اسلام, وہ دین جو ہے وہ حکومتوں کے ہاتھ میں آ گیا اور انہوں نے یہ کوشش کی کہ اس دین میں تغیر پیدا کر دیا جائے, تبدیلی کر دی جائے اور اس دین کے حلال کو حرام اور حرام کو حلال کر دیا جائے. جب امام حسین علیہ السلام نے یہ دیکھا کہ شریعت محمدی خطرے میں ہے اور قرآن کی آیات کے ترجمے اور اس کی تفاسیر میں لوگ خیانت کر رہے ہیں اور حلال محمدی کو حرام اور حرام محمدی کو حلال کر رہے ہیں, تو امام حسین نے یہ مناسب جانا کہ میں بجائے مدینہ میں بیٹھ کے اور نانا کا دین تباہ ہوتا رہے میں یہ نہیں دے سکتا ہوں, اور میں حق کو حق اور باطل کو باطل دونوں کو الگ کرنا چاہتا ہوں. کیونکہ معاملہ یہ تھا کہ جو حکومتی اسلام تھا اس پر بھی وہی محمد رسول اللہ علیہ السلام کا لیبل لگا ہوا تھا, اور اسے یہ کہہ کے پیش کیا جا رہا تھا کہ یہی قرآنی اسلام ہے اور یہی حضور ختم مرتبت والا اسلام ہے, جبکہ حقیقی اسلام سے اس کا کوئی تعلق نہیں تھا. یزید ابن معاویہ جو تھا, تو اگر آپ غور کریں اور تاریخ کی اوراق گردانی جو لوگ کرتے ہیں ان کے علم میں ہے کہ جب اس کا دادا ابو سفیان مکے کے اندر رسول کی خدمت میں آیا ہے تو اس سے پہلے اس نے اپنے قبیلے کے افراد کو قوم کے لوگوں کو جمع کیا تھا اور ان سے یہ کہا تھا کہ اب ہم محمد سے جنگ جو ہے وہ تلوار والی نہیں لڑ سکتے ہیں بلکہ ہم سرد جنگ لڑیں گے, اور سرد جنگ کا مطلب یہ ہے کہ ہم میدان میں جس طرح سے ابھی تک لڑتے آئے ہیں اس طرح سے نہیں مقابلہ کریں گے بلکہ ہم زبان پہ محمد رسول اللہ کا کلمہ پڑھیں گے اور اسلام کی جڑوں کو ہم پہلو میں بیٹھ کے کاٹتے رہیں گے. اس کا یہ مشن جو ہے وہ چلتا رہا, اور جب اس کا پوتا یعنی یزید
इब्ने माविया बरसरे इख्तदार आया है, तो उसने वो सब काम अंजाम दिए जो उसका दादा अबू सुफियान चाहता था। यही वजह है कि शहादत इमाम हुसैन सलातुस्सलाम के बाद जब अहले हरम को असीर करके दरबार यजीद में पेश किया गया है और सरे इमाम हुसैन को तश्त तिला में रख के उसके सामने रखा गया, तो वो चंद अशार पढ़ रहा था कि जिसका मफहूम यह था, काश को मेरे बद्र वाले होते तो वो कितना खुश होते कि मैंने उनके खून का इंतकाम और बदला किस तरह से लिया है। यजीद का मिशन ये था कि हक को बातिल कर दिया जाए, बातिल को हक कर दिया जाए, शराब को जायज़ करार दे दिया जाए, जुआ जो है वो शरीयत का एक जायज़ अमल करार हो जाए और जिसमें महरम ना महरम का कोई फ़र्क ना हो। और इमाम हुसैन सलातुस्सलाम ने अपनी अजीम कुर्बानी पेश करके उसके इस पूरे मिशन को मिटा दिया, तबाह कर दिया। और हद यह है कि करबला से लेकर आज तक और इंशाल्लाह सुबह कयामत तक अब इस्लाम के नाम पर अगर कोई गलती करेगा तो पकड़ा ज़रूर जाएगा। मैं आपकी खिदमत में दो जुमलों में एक बात अर्ज़ कर दूं। एक बात की कही जाती है इमाम हुसैन सलाम की कुर्बानी से नमाज बची और दीन बचा। कोई सवाल ये कर ले कि साहब क्या उस वक्त सब नमाज पढ़ते थे, क्या अब सब नमाज पढ़ते हैं, क्या उस वक्त सब नमाज नहीं पढ़ते थे? नहीं, ऐसा नहीं, शऊर को बेदार किया। बेशक बेशक, इंसान के अंदर की जो रूह होती है, जो शऊर होता है, जो उसके अंदर का एक सच्चा इंसान होता है, उसको बेदार किया उन्हें, कि उसको जगा दिया और बातिल क्या है और तुमको किस रास्ते पे चलना होगा ये उन्होंने बता दिया। इमाम हुसैन इस्लाम की शहादत से पहले शराब के आलम में, नशे के आलम में लोगों ने नमाज पढ़ाई और पीछे पढ़ने वालों ने पढ़ी नमाज। जुमे की नमाज बुध को हुई, लोगों ने पढ़ी। हालत नजासत में नमाजें पढ़ाई गई, लोगों ने पढ़ी। लेकिन शहादत इमाम हुसैन के बाद इमाम हुसैन की कुर्बानी ने वो शऊर जिंदा किया था कि अब शराबी भी मुसलमान ये नहीं चाहेगा कि मस्जिद के अंदर कोई शराबी जाए और जुमे की नमाज कोई पढ़े या ना पढ़े, लेकिन जुमे की नमाज बुध के दिन कोई अब पढ़ने की जसारत नहीं कर सकता। जी जी जी, बिल्कुल। तो इमाम हुसैन सलाम ने अपने नाना के दीन के तहफ्फुज़ के लिए और हलाल मोहम्मदी हलाल रहे, हराम मोहम्मदी हराम रहे, कुरान का जो पैगाम है वो बाकी रहे, इसके लिए कुर्बानी दी। जी मौलाना साहब, एक सवाल और मेरे यहाँ से निकल कर आता है कि इमाम हुसैन सलाम की शख्सियत के बैनुल अक़वामी जो असरात हैं वो क्या क्या मुरतब हुए, मतलब इस हवाले से सब? देखिए, मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करूँ कि इमाम हुसैन सलातुस्सलाम ने करबला में इस्लाम को बचाया। इस्लाम उस दवा का नाम है जो इंसान के दर्द इंसानियत की दवा है, यानी इस्लाम इंसान को इंसान बनाने आया है। तो जब इस्लाम बचा तो वो खुद ब खुद इंसानियत भी बच गई। यही वजह है कि पूरी दुनिया में किसी भी कौम का इंसान हो, किसी भी मजहब का मानने वाला हो, वो इमाम हुसैन से मुतारिफ है और वो गमे इमाम हुसैन सलातुस्सलाम में शरीक होता है। मैं आपको बताऊँ, हमारे इस महान भारत के अंदर भी गैर मुस्लिम सैकड़ों नहीं हज़ारों की तादाद में ऐसे अफराद हैं जो इमाम हुसैन सलातुस्सलाम की आज़ादारी करते हैं। और एक मौके पर मैंने किसी अपने अहले हुनूद भाई से एक सवाल किया और वो सवाल ये था कि तुम दूसरी आमाल इस्लाम के हमारे साथ नहीं करते हो, मुहर्रम क्यों करते हो? तो वो खामोश हो गया। उस वक्त उसका जहन थोड़ा सा मुंतशिर हुआ। मैंने कहा घबराओ नहीं, मैंने जो सवाल किया उसका जवाब मैं तुम्हारी तरफ से खुद दिए देता हूँ। नमाज पढ़ना मुसलमान होने की दलील है, रोज़ा रखना मुसलमान होने की दलील है, ज़कात देना मुसलमान होने की दलील है, हज करना मुसलमान होने की दलील है, लेकिन गमे इमाम हुसैन में शरीक होना इंसान होने की दलील है। क्योंकि इमाम हुसैन सलाम का जो पैगाम था और जो कुर्बानी का जज्बा था और जो इमाम हुसैन सलाम ने किरदार करबला में पेश किया है, वो खाली मुसलमानों के लिए नहीं था बल्कि दुनिया में फैले हुए तमाम इंसानों के लिए था। और इमाम, अगर मैं यूँ कहूँ तो गलत ना होगा कि करबला में इमाम हुसैन ने खाली इस्लाम को नहीं बचाया है बल्कि पूरी इंसानियत को बचा लिया है। बेशक, जगह जगह पर जिक्र इमाम हुसैन सलाम किया जाता है, जिस तरह से लोग आज़ादारी में शिरकत करते हैं और जिस तरह से मजालिस में शिरकत करते हैं, जिस तरह से सबीरे लगाते हैं लोग, हर कौम जो है वो शेर बहुत मशहूर है कि भाई इंसान को बेदार तो हो लेने दो, हर कौम पुकारेगी हमारे हुसैन। यकीनन आज पूरी दुनिया में जगह जगह पर इमाम हुसैन सलाम का जिक्र मनाया जा रहा है, उनको याद किया जा रहा है, उनके
नाम के जुलूस निकाले जा रहे हैं, ताज़िया रखा जाता है, अज़ादारी होती है, घरों में भी ख्वातीन अपनी अज़ादारी करती हैं। जनाब, दो मुहर्रम को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम वारिद करबला हुए, तो इस सिलसिले को भी मैं आगे बढ़ाऊँगा, लेकिन अभी इससे पहले मैं एक बार फिर से वो एक नवा हमारे मोमिनीन के लिए पेश फरमाएँ। सदाए आती थी जहरा किरण से आए हुसैन, सदाए आती थी जहरा किरण से आए हुसैन, पड़ा है खाक पे मक्तल में सर कटाए हुसैन, खत्म खत्म आप जो हुर की इमाम ने कर दी, तो अपने हाथों से छोड़े जरी ने पाए हुसैन, पहुंच के लाश कासिम पे शैन रो के कहा, तुम्हारी लाश को किस तरह से उठाए हुसैन, तुम्हारी लाश को किस तरह से उठाए हुसैन, मुँह अपना पीट के गश गिर पड़ी ज़ैनब, अलम जरी का जो खेमे में लेके आए हुसैन, जवान लाल के जवान लाल सीने से कैचली बरछी जरा भी हाथ तुम्हारे न थर थराए हुसैन, मुँह अपना पे सब्रो जुल्म के बानी जब अपने हाथों पे असगर को लेके आए हुसैन, घिरे ते सरवर तलाश करती थी ज़ैनब, नजर नाए हुसैन, फरस गिर के किया सर
खुदा कदीम चला गले पे जो खंजर तो मुस्कुराए हुसैन पड़ा खाक पे जहरा के कल्ब का टुकड़ा जिगर पे अपने बहतर के जख्म खाए हुसैन जमीन का आसमां लरक उठा खयाम तेरे लहिनों ने जब जलाए हुसैन सदाए आती थी जहरा किरण से आए। अब मैं एक बार फिर से आलिम दीन हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन आलिम दीन जनाब जाफ़र अब्बास साहब क़िबला की खिदमत में चलेंगे और उनसे जो मेरा सवाल है मैं उनसे करना चाहता हूँ अपने नाज़रीन के लिए कि दो मुहर्रम को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम वारिद करबला हुए, इस हवाले से वहाँ पर जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने 28 रजब को मदीना छोड़ा था और आप दो मुहर्रम को आए थे तो फिर वहाँ पर आपने ज़मीन भी ख़रीदी थी और उसके बाद उसके कुछ शराइत थे, तो हम चाहेंगे कि वो वाक़ आप हमारे मोमिनीन को एक बार ज़रूर बता दें जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम वारिद करबला हुए थे। जी देखिए, जैसा कि आप जानते हैं कि इमाम हुसैन सलातुस्सलाम जब वारिद करबला हुए हैं और उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद मलून का हुक्म आया कि अब इमाम हुसैन को आगे ना बढ़ने दिया जाए, यहीं पर रोक लिया जाए, तो जब इमाम हुसैन सलातुस्सलाम ने वहाँ पे क़याम किया तो पहला काम ये किया कि ये दरियाफ़्त किया कि ये ज़मीनें किसकी हैं, वो इलाका किसका है, तो लोगों ने कहा बनी असद का है, उनसे मुलाकात की और मुलाकात करने के बाद उनकी मुँह मांगी जो भी उजरत उन्हीं ने मुअय्यन की वो रकम देकर इमाम हुसैन सलाम ने एक बहुत बड़ा इलाका यानी इस वक्त जो हुदूद करबला है यानी इस वक्त जो हैं वो भी इमाम हुसैन सलातुस्सलाम की जागीर में से इमाम हुसैन सलातुस्सलाम ने वो रकम दी और देने के बाद उसे ख़रीदा और ख़रीदने के बाद उन्हीं लोगों को हिबा कर दी। हाँ हाँ। और ये भी रवायतों में है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम क्योंकि इमाम थे इसलिए आने वाले हालात से उन्हें वाकफियत थी, उन्हीं ने अपनी ख़बर शहादत भी दी और ये भी फरमाया कि अगर तुम मुझे ना मतलब मेरे लाशों तक ना आ सकना तो अपने बच्चों से इतना कह देना कि वो एक मुट्ठी खाक ला के हमारे लाशों पर डाल दें ताकि हमारे लाशें बिल्कुल जो बेगोरो कफन पड़े हुए हैं वो उस तरह से ना रहें। इमाम हुसैन सलातुस्सलाम का ये अमल हकीमाना था क्योंकि इमाम हुसैन सलातुस्सलाम ने ज़मीन ख़रीदी है, अब उस ज़मीन के ऊपर जो लश्कर यजीदी आया है तो इसका मतलब यह है कि उसने अटैक किया है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पर, उनके घर पर आके उनकी जागीर उनकी ज़मीन पर आके उसने जो है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पर हमला किया। और आप देखें जैसा कि अभी मैंने अर्ज़ किया कि इमाम हुसैन की कुर्बानी पैगाम इंसानियत इंसानियत के लिए थी, इमाम हुसैन ने करबला पहुँचते ही सबसे पहले इंसानियत का एक नमूना ये पेश किया कि जो लश्कर कत्ल के इरादे से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को घेरे खड़ा है और जिसने ये गुस्ताखी की उसके कमांडर ने कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के घोड़े की लजाम फरस पे उसने हाथ डाला, वहाँ पे इमाम हुसैन सलातुस्सलाम बजाय इसके कि हज़रत अब्बास को ये हुक्म देते कि अब्बास इस लश्कर को काट के फेंक दो, जबकि तारीख ये बताती है कि गाजी अब्बास को जलाल आ चुका था और मौला अब्बास ने चाहा था कि इजाज़त मिले तो मैं तलवार चलाऊं, मगर इमाम हुसैन सलातुस्सलाम ने पैगाम इंसानियत क्या दिया, अब्बास देख रहे हो कि इसका लश्कर प्यासा कितना है, इसके जानवरों की जबानें घोड़ों की जबानें दहन के बाहर लटक रही हैं, पहले इसे पानी पिला दो, यानी कि दुश्मन को भी पानी पिलाया। जी पानी पिलाइए, इंसानियत का बेहतरीन नमूना, और ऐसा दुश्मन जो मतलब पूरी कत्ल के इरादे और अज़्म से आया हुआ हो,
इमाम आली मकाम ने पैगाम इंसानियत दी, और उस इंसानियत के पैगाम मैं आपके चैनल के ज़रिए तमाम सुनने वालों की खिदमत में ये बात अर्ज़ करूँगा कि इमाम हुसैन सलाम के इस इंसानी पैगाम को इंसान महसूस करे कि दुश्मन भी दोस्त हो सकता है अगर आप अपना बेहतरीन अखलाक, इंसानियत भरा अखलाक अगर आप पेश करें। जो कत्ल के इरादे से जमा हुआ था, जो 2000 के वो कमान कर रहा था, यही चीज उसके दिल पर इतनी असर कर गई थी कि फिर वो रोज़े आशूर इमाम हुसैन सलातुस्सलाम की बारगाह में आया और लश्कर इमाम हुसैन में शरीक हुआ। खाली खुद नहीं बल्कि अपने बेटे को भी लेके आया और बेटे के साथ उसका गुलाम भी आया, और फिर जज्बे कुर्बानी ये उसके दिल में पैदा हुई कि आपसे पहले और आपकी औलादों से पहले हम कत्ल हों और हम मारे जाएं। तो ये इमाम हुसैन सलाम का एक बहुत ही बेहतरीन अमल था जो इंसानियत के नाम था कि अच्छा अखलाक जो है वो दुश्मन के दिल को भी मोड़ सकता है। जी मौलाना साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमसे बात करने के लिए, बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये तो थे हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन आली जनाब मौलाना जाफ़र अब्बास साहब क़िबला, जो प्रोग्राम पैगाम करबला के हवाले से यहाँ से गुफ्तगू फरमा रहे थे। अब अपने मेज़बान सैयद रिज़वान नकवी और हमारे हुसैनी चैनल की पूरी टीम को दी इजाज़त, इस उम्मीद के साथ कि कल इसी वक्त आपसे मुलाकात होगी एक नए आलम दीन के साथ। आप देखते रहिए हुसैनी चैनल। खुदा हाफिज़।